हेलो फ्रेंड्स, कुक विद मनीषा में आप सबका स्वागत है। आज मैं बहुत ही ज्यादा खुश हूँ क्योंकि कुछ महीने पहले ही मेरे चैनल के ऊपर 1 लाख सब्सक्राइबर कंप्लीट हुए हैं। तो चैनल के ऊपर 1 लाख सब्सक्राइबर कंप्लीट होने के बाद यूट्यूब ने मुझे ये सिल्वर प्ले बटन अवार्ड दिया है और ये सब आपके सपोर्ट से और यूट्यूब के सपोर्ट से हुआ है। तो थैंक यू सो मच, बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया। ऐसे ही मुझे सपोर्ट करते रहिए ताकि मैं आपके लिए और भी अच्छी अच्छी रेसिपीज ला सकूँ। थैंक यू सो मच अगेन।